अगर आपकी बिल्ली भी आपको ऐसी नजरों से देखती है तो ये उसकी बॉडी लैंग्वेज का ही एक हिस्सा होता है। चलिए जानते हैं बिल्लियों की बॉडी लैंग्वेज को कि वह क्या कहना चाहती है। जब बिल्ली आपको एक तरफ से इस तरह देखती है तो ज्यादातर केसेस में बिल्ली आपको ही देख रही होती है, क्योंकि आप काफी देर से बिजी होने की वजह से उस पर ध्यान नहीं दे रहे होते, इसीलिए वह आपको ऐसी लुक देती है। इसे हम बिल्ली का अटेंशन मांगने का तरीका भी कह सकते हैं। अगर आपकी बिल्ली आधी बंद आंखों के साथ पुरसुकून या सुस्त सी नजर आ रही हो तो इसका मतलब होता है कि वह थकी हुई है या आराम करना चाहती है। यह दरअसल इस बात की भी निशानी है कि वह आपके साथ खुद को सुरक्षित महसूस करती है। जब बिल्ली पुरसुकून होती है और उस पल को एंजॉय कर रही होती है तो उसके चेहरे के भाव अपने आप नरम हो जाते हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे हम इंसान सुकून और खुशी के